अस्सलाम वालेकुम। ये है जी हमारा मिनी ज़ू छोटा सा। ये देखें जी, इसमें खरगोश भी हैं, हमारे चूज़े भी हैं। ये देखें जी, ये बड़ी मुर्गियाँ भी हैं। ये बड़ी मुर्गियाँ, ये इसके भी बच्चे हैं। अब ये बड़ी हो गई हुई है, मतलब बच्चे इसके बड़े लदा कर दिए हुए हैं। ये मुर्गा अंदर बंद किया हुआ है। ये देखें, एक मुर्गी ये है। ये देखें जी।